पाकिस्तान के 14 साल नौजवान आज़म तारिक ने सऊदी अरब में होने वाले मुक़ाबला करत में शिरकत की अरब मीडिया के मुताबिक पाकिस्तानी नौजवान इस हफ़्ते होने वाले मुक़ाबले में अपने मुल्क के वाहिद नुमाइंदे थे इस हवाले से आज़म तारिक ने कहा है कि मक्का मुकर्रमा में क़ुरान मजीद के हिफ्स तिलावत और तफसीर के शाह अजीज बैन अलकवामी मुक़ाबले में हिस्सा लेना बहुत बड़ी कामयाबी और सीखने का काबिल जिक्र तजर्बा था कराची से ताल्लुक रखने वाले सातवें जमात के तालिब इल्म आजम तारिक मुक़ाबले के फ़ाइनल राउंड तक पहुंचे जिस पर उन्हें पाँच हज़ार रियाल और अचीवमेंट सर्टिफ़िकेट का इनाम दिया गया अरब न्यूज़ के मुताबिक इस मुक़ाबले का अहतमाम सऊदी अरब की वजारत इस्लामी अमूर ने किया था जिसकी इख्तामी तक़रीब में मक् के नायब गवर्नर शहज़ादा बदर बिन सुल्तान बिन अब्दुल अजीज़ ने गुजशत रोज़ दस लाख डॉलर के इनामत तकसीम किए अरब मीडिया के मुताबिक पाकिस्तान से ताल्लुक़ रखने वाले नौजवान आजम तारिक समेत 117 सौ सत्रह ममालिक से ताल्लुक़ रखने वाले एक सौ छियासठ उम्मीदवारों ने पांच मुख्तलिफ़ कैटेगरीज़ के, के मुक़ाबलों में हिस्सा लिया था